छोड़िए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कायरो क्रैक्स में, जहां पर आपको मिलेंगे दुनिया के सबसे बेहतरीन कायरो प्रैक्टिशनर्स और उनके द्वारा किए गए ट्रीटमेंट। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इन्हें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं वीडियो के अंत में। और आज हमारे साथ हैं डॉक्टर पंकज चौधरी। इसके बाद में यहाँ और ऊपर, यहाँ ये वाला दर्द ज्यादा है, और ये यहाँ बीच में ये दर्द नहीं है, ये वाला ज्यादा है, ये वाला जो, ठीक। और ये वाला इधर दर्द नहीं है, यहाँ गर्दन में कहीं कोई दर्द नहीं, ठीक है। सबसे पहले आपके फेशिया को रिलीज कर लेते हैं। Cervical vertebra, this is C2 C3 and this side is C3 C4. This is lock. ट्यूज छोड़िए। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। इस पैर में दर्द आ रहा है? दिस इज more down compared to right one. Right one is shortened compared to left. I'm making it align. लूज कीजिए बिल्कुल पैर को, सांस लीजिए, छोड़िए। We can check now. They are equal. Relax. सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए, बस। सांस लीजिए, छोड़िए। लॉक कीजिए दोनों हैंड को, सांस लीजिए, छोड़िए। नेक के पीछे लाइए हाथ, रिलैक्स, छोड़िए, जूस छोड़िए, नीचे लाइए, सांस लीजिए, छोड़िए। जस्ट नी में कोई पेन आ रहा है मैम? नी में नहीं यार, उल्टा लेट जाइए आप। दोनों हाथ पीछे साइड में ले लीजिए, थोड़ा सा नीचे वाले बेड पे शिफ्ट हो जाइए, नीचे वाले बेड पे, बस बस, थैंक यू। दिस इज सिटी जंक्शन एट वाइकल, thoracic जंक्शन। दिस इज C7 एंड T1 वर्टिब्रा। सांस लीजिए, छोड़िए, ओके। ओके,
नेक को वन साइड टर्न कर लीजिए, रिलैक्स छोड़ दीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, पूरा डीप ब्रीथ, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, वेरी गुड मैम। इस तरफ फेस टर्न कीजिए, हाफ टर्न, पिलो लगाइए प्लीज, पिलो लगा लीजिए, यस, रिलैक्स कीजिए, लॉक, नेक को हल्का सा ये रखना है, ठीक है, ये वाले पैर को फोल्ड करना है, इसको स्ट्रेट करना है, रिलैक्स छोड़िए, लूज, नेक को इस तरफ हल्का सा, सांस लीजिए, छोड़िए, मोर टाइम, सांस लीजिए, छोड़िए, उस तरफ टर्न कीजिए, रिलैक्स, लॉक, नेक को रिलैक्स रखिए, ये वाले पैर को फोल्ड, हैंड्स को ये वाला लॉक, लूज, लूज कीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, यहाँ होल्ड करो, होल्ड करो, रिलैक्स, सांस लीजिए, मैम इस तरफ देखना है आपको, छोड़िए, जस्ट डन, लाई डाउन स्ट्रेट, सीधा लेट जाइए प्लीज, लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, इस वाले पैर को फोल्ड करके लाना है मैम, नहीं इसको फोल्ड, स्ट्रेट कीजिए, धीरे धीरे फोल्ड, व्हेन यू आर कमिंग अप ब्रीद इन, सांस लीजिए अंदर, जब नीचे जा रहे हैं तो सांस छोड़िए, पिलो हटा दीजिए, यस, लंबा कीजिए, स्ट्रेट कीजिए, रिलैक्स, फोल्ड कीजिए इस पैर को, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, स्ट्रेट कीजिए पैर, छोड़िए, ओके, वन मोर टाइम, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, रिलैक्स, फोल्ड, फोल्ड, लूज, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, यस, गिव दिस वन, रिलैक्स, लूज, सांस लीजिए, रिलैक्स, सांस लीजिए, ओके, पानी वगैरह कितना पीते हैं मैम? पानी कम पीते हैं, पानी बढ़ाइए प्लीज आप, सांस लीजिए, छोड़िए, डन, वन मोर टाइम, ओके, ये वाले हाथ को यहाँ लॉक करना है, ये वाला, बस 1 सेकेंड, इसको आगे लेके आइए, अब पीछे लेके आइए, एल्बो पीछे, यस, डन, लेके आइए, लूज लूज लूज, लेके आइए एल्बो पीछे, जस्ट
रिलैक्स, लूज, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। ये वाला हाथ ऊपर करिए, रखें यहाँ, लूज कीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। ये वाला हाथ रखिए। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि आने वाली नई वीडियो आते ही आपको पता चल जाए। और मिलते हैं अगले नई वीडियो में। धन्यवाद।